यह लड़की अपने मूक बॉयफ्रेंड की आत्मसम्मान की रक्षा करने के लिए 3 साल तक खुद को गूंगी होने का नाटक करती रही। उसने दिन रात मेहनत की और आखिरकार अपने बॉयफ्रेंड की आवाज वापस ला दी। लेकिन जिस दिन वह उसे यह बताने वाली थी कि वह वास्तव में गूंगी नहीं है, उसी दिन उसने अपने बॉयफ्रेंड को स्कूल की सबसे खूबसूरत लड़की को किस करते हुए देख लिया। स्कूल की खूबसूरत लड़की ने सबके सामने उससे अपने प्यार का इजहार कर दिया। सभी क्लासमेट्स उन्हें साथ होने के लिए चीयर करने लगे। लड़का उसकी मोहब्बत कबूल ही करने वाला था कि तभी उसकी नजर कुछ दूरी पर खड़ी लड़की पर पड़ी। शांत जगह पर ले गया और झिझकते हुए बोला कि उसके और उस लड़की के बीच कुछ भी नहीं है। तभी स्कूल की खूबसूरत लड़की भी वहाँ आ गई और चाहने लगी कि लड़का उसके प्यार को स्वीकार कर ले, लेकिन लड़की उसके पास खड़ी थी, इसलिए लड़के ने उसे धीरे से मना कर दिया। उसने कहा कि एक कार एक्सीडेंट के बाद उसकी आवाज चली गई थी और अगर इस लड़की ने दिन रात उसकी देखभाल न की होती तो उसकी आवाज इतनी जल्दी कभी वापस नहीं आती। लेकिन जैसे ही उसने यह कहा, कुछ क्लासमेट्स वहाँ आ गए और उसका मजाक उड़ाने लगे। उन्होंने ताना मारा कि क्या वह इस लड़की को सिर्फ इसलिए डेट कर रहा है क्योंकि वह भी कभी गूंगा था। ये बातें लड़के के दिल पर लग गई। उसे लगा कि अब वह एक सामान्य इंसान है और सिर्फ इस लड़की के साथ होने की वजह से उसे लोगों की हंसी का पात्र नहीं बनना चाहिए। उसने लड़की से कहा कि आज के बाद स्कूल में ऐसे रहना जैसे वे एक दूसरे को जानते ही नहीं। इतना कहकर उसने स्कूल की खूबसूरत